सेकंड हार्ट साउंड जो है वो हम शुरू करते हैं। हमने फर्स्ट हार्ट साउंड जो S1 है वो हमने पढ़ ली। अब उसके बाद हम सेकंड हार्ट साउंड शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे सेकंड हार्ट साउंड का जेनेसिस क्या होता है, फिर उसकी ड्यूरेशन एंड उसकी पिच के बारे में पढ़ेंगे। हमें क्या पता है हमें क्या पता है कि सबसे पहले क्या होता है, आपका कार्डियक साइकिल में क्या होता है, जनरल पब्लिक या मतलब जनरली क्या होता है कि पहले एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो उससे जो है वो क्या होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स खुल जाते हैं। फिर ब्लड इसमें आ जाता है वेंट्रिकल में, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है। फिर जो है आपकी S1 साउंड प्रोड्यूस होती है कब, जब हमारे ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व जो है वो बंद होते हैं। फिर वेंट्रिकल में और ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन होता है जिसकी वजह से जो है सेमिल्यूनर वाल्व खुल जाते हैं। खुलने पर कोई साउंड नहीं होती, कभी भी ये याद रखना। फिर उसके बाद क्या होता है, प्रेशर जब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर कम होता है तो जो वेल्व्स होते हैं वो जो है क्लोज हो जाते हैं, वेल्व्स क्लोज हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या साउंड प्रोड्यूस होती है, S2 साउंड प्रोड्यूस होती है। अब इसका अ, असली और अच्छा रीजन जो है वो हम देते हैं कि साउंड प्रोड्यूस होती क्यों है। तो अगर हम मान ले जैसे कि ये अगर हम मान ले ये डायग्राम बनाते हैं लेफ्ट साइड का। तो ये तो यहाँ पे ये वेल्व हो गया, एट्रोवेंट्रिकुलर वेल्व जो होगा, ये हमें मेन जो इधर इस बार अभी पढ़ना है वो जो है कौन से हैं आपके, सेमिल्यूनर वेल्व्स। ये सेमिल्यूनर वेल्व हो गया। अब होता क्या है, जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ये एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है ना, एक मिनट, ये ऐसे नहीं, ये वेल्व ऐसे होता है, ठीक है। अब जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो फिर क्या होगा, ये वेल्व्स खुल जाएंगे, वेल्व्स खुल जाएंगे, ये वेल्व्स खुलेंगे तो वेल्व्स कैसे हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। जब प्रेशर जो वेंट्रिकल में कम हो जाता है, वेंट्रिकल में प्रेशर जो है वो क्या हो जाता है आपका, कम हो जाता है। तो उससे क्या होता है कि कुछ ब्लड अब कुछ ब्लड उस टाइम पे यहीं पर होगा, कुछ ब्लड यहाँ होगा, कुछ यहाँ होगा। ये ब्लड जो है ना वो जा नहीं पाता तो ये वापस आता है, ये ब्लड वापस आता है, रिवर्स आता है। तो ये रिवर्स आके जो है इन वेल्व्स पे टकराता है और फिर ये वेल्व्स पहले तो ऐसे होते हैं, फिर ये और प्रेशर आएगा जिस वजह से ये क्या होंगे, नीचे आ जाएंगे। लेकिन ये वेल्व्स इलास्टिक होते हैं तो इस वजह से ये वेल्व्स वापस अपनी पोजीशन में जाते हैं, फिर ये वापस नीचे आते हैं ब्लड प्रेशर की वजह से। तो वेल्व्स जो होते हैं ना वो वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं। तो ये वाइब्रेशन होती है, इससे जो है क्या होता है आपका, जो ये ब्लड वेसल है इसके अंदर का ब्लड, ये भी वाइब्रेट करेगा। जो वेंट्रिकल है इसके अंदर का ब्लड, ये भी वाइब्रेट करेगा, और इवेंचुअली जो है वेंट्रिकल एंड ब्लड वेसल्स दोनों वाइब्रेट करेंगी। जिसके वजह से जो है जब वो वाइब्रेशंस हमारी चेस्ट वॉल तक पहुंचेगी तो वो हमें साउंड सुनाई देगी, जिसको हमने क्या कह दिया, S2 कह दिया। ये एक जनरल कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं, अब देखते हैं यहाँ क्या क्या लिखा हुआ है। ये चीज हमने पढ़ ली। अब ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पे प्रेशर जो होता है वो क्या हो जाता है, कम। तो इससे क्या होता है, इवेंचुअली बिकमिंग लेस देन द मेजर वेसल्स एंड द ब्लड फ्रॉम द वेसल्स विल ट्राई टू कम बैक लीडिंग टू द क्लोजर ऑफ द सेमिल्यूनर वॉल्स एंड प्रोड्यूसिंग S2 साउंड, ठीक है। अब जो ये ब्लड फ्लो है ये वापस क्यों आया, इसके दो रीजन होते हैं। एक जनरल रीजन जो होता है वो क्या होता है कि जो प्रेशर होता है वेंट्रिकल के अंदर वो जो है क्या होता है आपका, डिक्रीज होता है, कि सबको पता होता है। लेकिन एक रीजन और होता है इसका, वो होता है इम्पिडेंस। इम्पिडेंस का मतलब जो होता है वो क्या होता है आपका, जब वेसल में, वेसल ऐसे होती है, पहले एक बड़ी वेसल होती है, फिर ये आगे जाके और छोटी वेसल्स में जाए बनेगी, फिर वो और छोटी वेसल्स में जाएगी। यहाँ क्या होगा, प्रेशर इसको ब्लड फ्लो को आगे जाने के लिए प्रेशर एक्सर्ट करना पड़ेगा। तो रेजिस्टेंस ऑफर्ड, रेजिस्टेंस लगेगा ब्लड को, रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो ऑफ द ब्लड इन द वेसल्स, उसको जो हम क्या कह देते हैं, इम्पिडेंस कह देते हैं। अगर वो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा तो ब्लड के वापस आने के चांसेस भी क्या है, ज्यादा। इफ रेजिस्टेंस इंक्रीजेस, रिवर्स of the blood will be more and rapid, leading to the rapid closure of the valve, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ब्लड वापस आया
When the blood comes reverse, the semilunar valves leaflet starts vibrating and the blood in the aorta and ventricle also vibrates. मैंने बताया था कि एक प्रेशर इधर से बढ़ रहा है, ठीक है, और फिर तो ये ऐसे हो गई, लेकिन ये इलास्टिक होती हैं तो फिर ये वापस ऐसे हो गई, फिर प्रेशर पड़ेगा तो ये ऐसे होंगी, फिर इलास्टिक होने की वजह से ये ऐसे वाइब्रेट कर रही हैं, ठीक है, वाइब्रेट कर रही हैं, वाइब्रेट कर रही हैं, ठीक है। इवेंचुअली एओर्टा एंड वेंट्रिकल जो है वो भी वाइब्रेट करने लगे, ठीक है। अच्छा, से दोनों दोनों साइड मतलब दोनों लेफ्ट एंड राइट पार्ट ऑफ द हार्ट दोनों में जो है वो यही हो रहा होता है, ठीक है। अच्छा, when these vibrations come in contact with the chest, S2 sound is produced. S2 जो है वो दो चीजों की बनी हुई होती है, एक पल्मोनरी कंपोनेंट और एक एओर्टिक कंपोनेंट होता है, ठीक है। इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। तो अब देखो, सबसे पहले हुआ क्या, अब हम एक बार रिकैप करें तो सबसे पहले वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है वो डिक्रीज हुआ, फिर क्या हुआ, रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो हुआ जिसको हमने क्या कह दिया, इम्पीडेंस, इसके वजह से क्या हो गया, आपका ब्लड वापस आ रहा है, तो रिवर्सल ऑफ द ब्लड इन द रूट्स ऑफ द मेजर आर्टरीज, ठीक है। फिर इससे क्या हुआ कि वाइब्रेशन हो गई, वाइब्रेशन कहाँ हुई, पहले वेल्व्स की लीफलेट्स में हुई, फिर मेजर ब्लड वेसल्स में हुई, फिर मेजर ब्लड वेसल्स एंड वेंट्रिकल्स दोनों में होने लगी, इससे क्या हो गया, आपका S2 साउंड प्रोड्यूस हुआ। अच्छा, अगर हमें याद हो S1 जब हमने पढ़ी थी, तो सबसे पहले क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व हुआ, उसके बाद वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ, वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ और वेंट्रिकुलर डायस्टोल स्टार्ट होने से पहले जो है वो S2 साउंड आई, S2 साउंड जो होती है वो क्या हो गई, आप क्लोजर ऑफ सेमिलिनर वेल्व्स। अगर हम S1 और S2 के बीच में डिफरेंस देखते हैं ना, तो बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या हो रहा है आपका S2, और एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है उसमें क्या हो रहा है आपका S2, S1 और S2। बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या हो रहा है, S1, और एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल में जो है वो क्या हो रहा है, S2 हो रहा है, ठीक है। एवी नोड, एस एवी वेल्व जो होते हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व जो है उनके क्लोजर की वजह से जो है हमें क्या मिल रही है, साउंड आपकी S1 मिल रही है, और सेमिल्यूनर वेल्व के क्लोजर की वजह से जो है हमें क्या मिल रही है, आपकी S2 मिल रही है। S1 जो होती है ना, वो लॉन्गर ड्यूरेशन की होती है एज कम्पेयर टू S2, ठीक है, जो कि जिसकी S1 की ड्यूरेशन जो होती है वो कितनी होती है आपकी 0.15 सेकेंड्स होती है, ठीक है, बल्कि S2 जो होती है उसकी ड्यूरेशन जो है वो 0.11 होती है, ठीक है। अब पिच जो होती है वो किसकी ज़्यादा होती है, जिसकी ड्यूरेशन कम है उसकी पिच ज़्यादा होगी, पिच जो होती है वो कितनी है आपकी S2 की ज़्यादा होती है, ठीक है। अब अगर हम आगे बात करें, सेमी ल्यूनर वेल्व्स जो होते हैं ना वो इलास्टिक होते हैं, इलास्टिक होने की वजह से जो है वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी लेकिन लेस ड्यूरेशन के लिए प्रोड्यूस करते हैं एज कम्पेयर टू एट्रियोवेंट्रिकुलर वेव्स। अब अगर हम बात करें कि हमें कहाँ पर कौन सी साउंड सबसे अच्छी सुनाई देगी, तो राइट साइड पर सेकेंड इंटरकोस्टल जो होता है ना, उस पे हमें जो है एओटिक वेल्व जो होती है वो सुनाई देती है, और सबसे बेस्ट, और पल्मनरी जो होती है वो कहाँ सुनाई देती है आपकी, लेफ्ट साइड पे सेकंड इंटरकोस्टल में, ठीक है। एओटिक एओटिक जो A2 होती है, एओटिक वेल्व की जो साउंड है उसे हम A2 कहेंगे। A2 जो होती है वो इतनी स्ट्रांग होती है कि वो हमें हर जगह सुनाई देती है। तो असलियत में अगर हम यहाँ पर, कहाँ पर, M1 पे जो अपेक्स बीट है, यहाँ पर जो हम आवाज़ सुनते हैं कौन सी, लब एंड डब, तो लब जो होती है वो क्या होती है असलियत में मिट्रल वाल्व की होती है, और डब जो होती है वो एओटिक वेल्व की होती है, जिनको हम हार्ट साउंड भी कह देते हैं जनरली, ठीक है। और अगर हम दूसरी की बात करें, पल्मनरी, पल्मनरी जो होती है वो कहाँ दिखेगी, यहाँ पर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, और ट्राइकस्पिड कहाँ दिखती है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, यहाँ पर दिखाई देती है पैरास्टर्नल, ठीक है। एओटिक साउंड इज बेस्ट हर्ड इन सेकंड इंटरकोस्टल पैरास्टर्नल, राइट। पल्मनरी साउंड जो होती है वो कहाँ सुनाई देगी, लेफ्ट साइड पर सुनाई देती है, सेम जगह पर। द एरियाज आर नॉट अच्छा, ये जो एरिया होते हैं ना जहाँ ये साउंड सुनाई देती है, ये एरियाज एओर्टिक एंड पल्मोनरी वेल्व के एनाटॉमिकल एरिया नहीं है, बस यहाँ पर सबसे अच्छे से सुनाई आती है, पर इनके एनाटॉमिकल एरिया नहीं है ये, मतलब वहाँ पर वो प्रेजेंट नहीं है उनके नीचे, मतलब सेकंड इंटरकोस्टल में जो है वो प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। फिर हम आगे चलते हैं।
तो अब देखो, अब हम बात करते हैं तो जो एओर्टिक वेल्व जो होती है, जो A2 होती है, वो इतनी स्ट्रांग होती है कि वो हमें हर जगह सुनाई देती है। ठीक है, जो A2 होती है वो इतनी स्ट्रांग होती है कि वो हमें हर जगह सुनाई देती है। ठीक है, एओर्टिक वेल्व साउंड इज सो स्ट्रांग दैट इट इज हर्ड एवरीवेयर। P2 जो होती है, पल्मनरी साउंड होती है, वो जो सिर्फ पल्मनरी एरिया पे सुनाई देती है। तो अगर हम M1 पर सुनते हैं, M1 का मतलब जो होता है वो क्या हो गया आपका, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन। वहां पर जो है हमें जो लब डब सुनाई आता है वो असलियत में M1 प्लस A2 होता है। ठीक है। ठीक है। ठीक है। अब स्प्लिटिंग ऑफ S2 पढ़ते हैं। अभी हमने क्या पढ़ लिया, जेनेसिस पढ़ लिया, फिर हमने उसकी थोड़ी सी कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ फीचर्स वगैरह पढ़ लिए, फिर उसके हमने ये सुन लिया कि वो कहाँ पर जो है सबसे अच्छे से सुनाई आती है। फिर अगर हम स्प्लिटिंग के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले आता है नॉर्मल स्प्लिटिंग। नॉर्मल स्प्लिटिंग में जो है वो क्या होता है आपका कि A2 और P2 के बीच में जो है स्लाइट डिफरेंस सुनाई आता है। ठीक है, स्लाइट डिले इन द प्रोसेस ऑफ A2 एंड P2। देखो, हमें क्या पता, हमने मान लिया जैसे कि ये राइट पार्ट ऑफ द हार्ट है और ये लेफ्ट पार्ट ऑफ द हार्ट है। ठीक है, अब ये राइट पार्ट है, ये जो है वो कहाँ जाएगा, लंग्स में। फिर लंग्स से लेफ्ट पार्ट में आएगा, लेफ्ट पार्ट जो है वो कहाँ जाएगा, बॉडी सिस्टमिक सर्कुलेशन में। फिर ये वापस राइट पार्ट में आएगा। ठीक है, अब देखो, तो पल्मनरी सर्कुलेशन होता है ना, पल्मनरी सर्कुलेशन होता है उसमें लो रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, और लो प्रेशर होता है। पल्मनरी सर्कुलेशन में क्या होता है, लो रेजिस्टेंस और लो प्रेशर होता है। बल्कि जो सिस्टमिक सर्कुलेशन होता है उसमें हाई रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो होता है, और जिसकी वजह से क्या होती है, इम्पिडेंस उसकी ज्यादा होती है। ठीक है, अब देखो, जब भी वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा, मतलब बोथ द वेंट्रिकल्स रिलैक्स करेंगे, तो जो ब्लड वापस आएगा, ब्लड जो कि वापस आएगा, वो सिस्टमिक सर्कुलेशन में जो है, सिस्टमिक सर्कुलेशन में क्या है, रेजिस्टेंस ज्यादा है, इम्पिडेंस ज्यादा है। इम्पिडेंस ज्यादा है तो ब्लड जो है वो कैसा आएगा, फास्ट आएगा, क्योंकि वो आगे नहीं जा पा रहा, रेजिस्टेंस ज्यादा है, तो वो फास्ट पीछे की तरफ आएगा। तो उसके वजह से जो है क्या होगा, साउंड डिफरेंस आएगा। ठीक है, पल्मनरी सिस्टमिक सर्कुलेशन में देखो, जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करेंगे, मतलब डायस्टोल के टाइम पे, तो सम ब्लड कम्स बैक। ब्लड दोनों में पीछे आना है, थोड़ा थोड़ा तो दोनों में आना है, पल्मोनरी सर्कुलेशन में भी और सिस्टमिक सर्कुलेशन में भी पीछे आना है। जो आपका सिस्टमिक सर्कुलेशन होता है, सिस्टमिक सर्कुलेशन होता है उसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है तो ब्लड जो है वो जल्दी वापस आता है और स्पीड से वापस आता है। बल्कि पल्मोनरी सर्कुलेशन में जो है ऐसा नहीं होता, क्यों, क्योंकि उसमें प्रेशर भी कम है, रेजिस्टेंस भी कम होता है। इसी वजह से, इसी वजह से A2 जो है वो हमें ज़्यादा जल्दी सुनाई आती है P2 से। A2 मतलब जो एओर्टिक वेल्व हैं, सिस्टमिक सर्कुलेशन में एओर्टिक वेल्व होते हैं, तो एओर्टिक वेल्व जो होते हैं वो जल्दी क्लोज हो जाएंगे। क्यों, क्योंकि ब्लड जो है वो जल्दी वापस आ रहा है। क्यों, क्योंकि आगे रेजिस्टेंस ज़्यादा है। क्यों, क्योंकि इम्पिडेंस ज़्यादा है। इस वजह से हमें A2 पहले सुनाई देता है हमेशा, उसके बाद B2 सुनाई देता है। ठीक है, हैंग आउट इंटरवल जो होता है वो क्या होता है, हैंग आउट इंटरवल जो होता है वो क्या होता है आपका, जो एक डायस्टोल, मतलब एक डायस्टोल खत्म हुआ और जो साउंड प्रोड्यूस हुई, क्लोजर क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वाल्व हुआ या साउंड प्रोड्यूस हुई, उसके बीच में हल्का सा डिफरेंस होएगा, उसको जो है हम क्या कह देते हैं, हैंग आउट इंटरवल कह देते हैं। ठीक है, अच्छा, इसके बाद अब हमें एक चीज पता चल गई कि जो A2 है वो हमेशा पहले होगी P2 से। ठीक है, क्यों, क्योंकि A2 जो होती है वो सिस्टमिक, जो सिस्टमिक सर्कुलेशन होता है उसमें जो है क्या होता है, रेजिस्टेंस ज्यादा होता है। ठीक है, अब देखो, रिलेशन विद रेस्पिरेशन हमें पता होना चाहिए। ठीक है, अब होता क्या है, सबसे पहले जब भी हम एक्सपिरेशन करते हैं, जब भी हम एक्सपिरेशन करते हैं, तो मान लो ये हमारी S1 है। ठीक है, ये हमारी S2 है, जिसमें सबसे पहले क्या आएगा, A2, और फिर जो है वो क्या आएगा आपका P2। तो ये हमें सुनाई देगी, एक ही साउंड सुनाई देगी, तो ये क्या होगी, लब डब, लब डब, लब डब, लब डब, इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन में, इसमें एक्सपिरेशन में।
लेकिन जब हम इंस्पिरेशन करेंगे तो ये S1 सुनाई देगी हमें, और ये S2 होगी, जिसमें A2 एंड P2 होगी, जिसमें कि क्या हो जाएगा, ये स्प्लिट हो जाएंगी। तो ये कैसे सुनाई देगी, लब ड्रिप लब ड्रिप लब ड्रिप, ऐसे सुनाई आएगी, अलग अलग सुनाई आएगी। ये नॉर्मल है, नॉर्मल स्प्लिटिंग है, ये क्या है, नॉर्मल स्प्लिटिंग है। ठीक है। तो एक्सपीरेशन के टाइम पे हमें नॉर्मल सुनाई दे रही है, लब डब लब डब लब डब, और इंस्पिरेशन के टाइम पे स्प्लिटिंग सुनाई आ रही है, लब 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 डलब लब डलब। ठीक है। अब देखो, एक्सपीरेशन के टाइम पे कोई स्प्लिटिंग नहीं होती, लेकिन इंस्पिरेशन के टाइम पे स्प्लिटिंग होती है, और हम इंडिपेंडेंटली दोनों आवाज़ों को सुन सकते हैं। ठीक है। इंस्पिरेशन के टाइम पे होता क्या है हम वो देखते हैं, क्योंकि इंस्पिरेशन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले क्या होता है, इंट्राथोरेसिक प्रेशर बढ़ जाता है इंस्पिरेशन के टाइम पे। इससे क्या होता है, जो राइट वेंट्रिकल है उसके पास ज्यादा वीनस ब्लड आएगा। ठीक है। वीनस ब्लड जाएगा तो फिर जो है राइट वेंट्रिकल की फिलिंग जल्दी होगी, राइट वेंट्रिकल की फिलिंग जल्दी होगी, ज़्यादा होगी। तो इसकी वजह से क्या होगा, प्रोलॉन्ग्ड राइट वेंट्रिकुलर इजेक्शन होगा, प्रोलॉन्ग्ड राइट वेंट्रिकुलर इजेक्शन होगा। और इससे क्या होगा कि जो है जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल है उसमें डिले होएगा, ज़्यादा ब्लड आएगा। ज़्यादा ब्लड आने से क्या होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है उसमें डिले होएगा। ठीक है। अच्छा। और और क्या हो रहा है कि इंस्पिरेशन के टाइम पे, ये तो राइट साइड की बात हो गई, राइट वेंट्रिकल में क्या हो रहा है, जो वेनस सप्लाई है वो जो है बढ़ रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है आपका, वेनस सप्लाई बढ़ रही है, जिसकी वजह से वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है वो डिले हो रहा है। लेफ्ट लेफ्ट साइड में जो है वो क्या होता है, वीनस रिटर्न कम हो जाएगा, तो इसके वजह से जो है जब कम हो जाएगा तो फिर वो जो है जल्दी क्लोज होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है। जल्दी क्लोज हो जाएंगे तो फिर जो है वो साउंड जल्दी प्रोड्यूस कर देंगे। ठीक है। अच्छा। ये चीज़ समझ में आई कि इंस्पिरेशन के टाइम पर A2 जो है वो पहले, मतलब A2 और P2 के बीच में गैप क्यों हो गया, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल जो होता है उसमें पहले तो कम ब्लड आ रहा है, वेनस सप्लाई उसमें कम है, इंस्पिरेशन के टाइम पे वेनस सप्लाई कम है, जिसकी वजह से क्या हो गया आपका, जो साउंड है वो जल्दी प्रोड्यूस हो गई। लेकिन राइट साइड पे जो है वो क्या हुआ है कि जो वेनस सप्लाई है वो बढ़ गई, जिसके वजह से क्या हुआ, हल्की सी स्प्लिटिंग जो है वो सुनाई आ रही है। क्यों, क्योंकि जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल है वो डीले हो चुका है। ठीक। अब पल्मनरी वॉल क्लोज लेट, क्यों, क्योंकि ड्यू टू ओवरलोड, ओवरलोड हो गया, राइट साइड पे क्या हो रहा है, ओवरलोड हो रहा है, इस वजह से क्या हो रहा है, पल्मनरी वेल्व जो है वो आराम से क्लोज हो रहे हैं। और एओर्टिक वेल्व जल्दी क्लोज क्यों हो रहे हैं, क्योंकि जो है आपका एओर्टिक वाल्व जल्दी क्लोज क्यों हो रही है, उनके पास लोड कम है, वेनस सप्लाई कम है, जिसकी वजह से A2 साउंड जो है वो क्या हो रही है, जल्दी प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है। ड्यूरिंग इंस्पिरेशन इम्पीडेंस जो है वो भी डिक्रीज हो जाती है, इम्पीडेंस डिक्रीज हो जाती है राइट वेंट्रिकल में, जिसके वजह से जो है ब्लड सप्लाई क्या हो जाएगी, बैकफ्लो जो होता है, इम्पीडेंस का क्या मतलब होता है, फॉरवर्ड जो ब्लड जा रहा है, आगे जो ब्लड जा रहा है उसको रेजिस्टेंस जितना होगा, इम्पीडेंस उतनी ज्यादा होगी। इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है इम्पीडेंस भी कम हो जाती है, तो इसका मतलब बैक फ्लो ऑफ द ब्लड जो होता है वो कम होएगा। इसके वजह से जो है P2 लेट क्लोज होगा, P2 लेट क्लोज होगा, जिसके वजह से जो है जो वैल्व है वो लेट क्लोज होगा, जिसकी वजह से P2 जो है वो लेट प्रोड्यूस होगी। ठीक है। इसके बाद हमें क्या पता होता है कि जो A2 होता है वो स्ट्रॉन्गर होता है P2 से। हमें पता है A2 हम हर जगह सुन सकते हैं एज कम्पेयर टू P2, ये उनकी प्लेस है। अब इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं, तो अब जो है वो क्या आता है, अब आती है, हम प्योरली स्प्लिटिंग के बारे में बात करेंगे। स्प्लिटिंग ऑफ S2। S2 जो होता है ना, इसकी चार स्प्लिटिंग होती है। सबसे पहले जो हमने पढ़ी है अभी, नॉर्मल है। ठीक है। फिर उसके बाद होती है आपकी वाइड, फिर उसके बाद होती है फिक्स्ड, फिर उसके बाद होती है आपकी पैराडॉक्सिकल। ठीक है। पैराडॉक्सिकल। ठीक है। अब होता क्या है, जो ये स्प्लिटिंग है, नॉर्मल नॉर्मल में जो है वो क्या हो रहा है, इंस्पिरेशन जो होता है वो कैसा हो रहा है, इंस्पिरेशन में S2 पूरी है, मतलब A2 एंड P2 जो है वो फ्यूज्ड है, लेकिन एक्सपिरेशन में वो अलग हो जाती है। इसका रीजन जो है वो हमने क्या दिया था, एक तो इम्पिडेंस कम हो गई राइट वेंट्रिकल, राइट
साइड में जो है वो क्या हो गई, इम्पीडेंस कम हो गई। दूसरा रीजन जो था वो क्या था आपका, राइट साइड पे जो है इम्पीडेंस कम हो गई। और दूसरा रीजन जो था वो क्या था आपका, कि जो ये था क्या बोलते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल है वो जो है आपका डिले हो गया। ठीक है, तो देखो अभी पहले हम ये देख लेते हैं इन सब में होता क्या है, उसके बाद हम इनका जो है थोड़ा और डिटेल में जाएंगे सबके बारे में। सबसे पहले नॉर्मल के बारे में बात करते हैं। नॉर्मल में क्या हो रहा है कि पहले तो ये S1 हो रहा है, फिर A2 और P2 दोनों हो रहे हैं एक साथ में इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन के टाइम पे। ठीक है, अच्छा, और इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है वो क्या हो रहा है आपका, ये दोनों स्प्लिटिंग हो रही है। किसमें क्या हो रहा है अभी सिर्फ वो देखते हैं, रीजन आगे देखेंगे। वाइड में जो है वो क्या हो रहा है कि स्प्लिटिंग हो रही है, एक्सपिरेशन के टाइम पे स्प्लिटिंग हो रही है। ठीक है, और पहले तो देखो, पहले इसमें वाइड में जो है पहले क्या था, इतना ही गैप था, इतना गैप था। ठीक है, A2 और P2 के बीच में, लेकिन जब हमने इंस्पिरेशन करा तो गैप जो है वो और बढ़ गया। ठीक है, गैप जो है वो और बढ़ गया, तो इसको जो है हमने क्या कह दिया आपका, वाइड वेरिएशन कह दिया। क्या कह दिया, वाइड वेरिएशन कह दिया, वाइड वेरिएबल कह दिया। ठीक है, वाइड स्प्लिटिंग, वाइड स्प्लिटिंग हो गया। ठीक है, इसके बाद फिक्स्ड। फिक्स्ड में क्या होता है, जितना पहले गैप होता है A2 P2 के बीच में, उतना ही बाद में गैप होता है A2 P2 के बीच में। ठीक है, पैराडॉक्सिकल या फिर रिवर्स स्प्लिटिंग जो होती है, इसका क्या मतलब होता है, हमने जब नॉर्मल स्प्लिटिंग पढ़ी थी, हमने क्या पढ़ा है, A2 हमेशा आगे रहता है P2 से, लेकिन पैराडॉक्सिकल या फिर रिवर्स में जो है वो क्या होता है, इतना ज़्यादा A2 इफेक्ट होता है कि वो जो है P2 के भी बात सुनाई आता है। ठीक है, तो देखो वापस, नॉर्मल जो होता है उसमें क्या होता है कि एक्सपिरेशन के टाइम में नॉर्मल में जो है वो क्या होता है आपका, S1 S2 रहते हैं। ठीक है, इसमें फ्यूज रहती है और बाद में जाके स्प्लिट हो जाती है। वाइड में पहले स्प्लिट होती है इंस्पिरेशन, एक्सपिरेशन में भी स्प्लिट होती है, इंस्पिरेशन में उससे भी ज़्यादा स्प्लिट हो जाती है। फिक्स्ड में क्या होती है, जितनी एक्सपिरेशन में स्प्लिट है उतनी ही इंस्पिरेशन में भी स्प्लिट रहती है। पैराडॉक्सिकल जो होता है उसमें A2 जो होता है ना, बेसिकली A2 जो होता है इसमें पैराडॉक्सिकल या रिवर्स होता है, तो इसमें A2 जो होता है वो P2 की भी बात सुनाई आता है। और जब इंस्पिरेशन करते हैं तो वो दोनों और क्लोज आ जाते हैं, वो फ्यूज सुनाई आते हैं। देखो एक डिफरेंस याद रखना नॉर्मल में और पैराडॉक्सिकल में। नॉर्मल में क्या होता कि पहले फ्यूज थी, बाद में स्प्लिट हुई। पैराडॉक्सिकल में पहले स्प्लिट है, बाद में बाद में क्या है, आपकी फ्यूज्ड है एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन में। ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। अब हम आगे चलते हैं, अब इनकी हम रीजंस पढ़ते हैं क्या है। देखो सबसे पहले नॉर्मल स्प्लिटिंग के बारे में बात करें। नॉर्मल स्प्लिटिंग में जो है वो क्या हो रहा था, एक्सपिरेशन के टाइम पे फ्यूज थी, इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है वो गैप बढ़ गया। इसके दो रीजन दिए हुए थे। राइट वेंट्रिकल में जो है वो जो वेनस फ्लो था वो बढ़ गया, जिसके वजह से जो है वेंट्रिकुलर इजेक्शन जो है उसका टाइम बढ़ गया, जिसके वजह से क्या हुआ, डिलेड P2 हुई। ठीक है, डिलेड P2 हुई। और क्या रीजन दिया था, इम्पिडेंस जो होता है वो आपका कम हो गया था। इम्पिडेंस कम हो गया तो इसकी वजह से क्या हुआ, ब्लड जो है उसका बैक फ्लो कम हुआ, जिसके वजह से क्या होगा आपका, जो वॉल्व हैं वो जो है क्लोज नहीं हो पाएंगे। तो नॉर्मल स्प्लिटिंग में हमने ये पढ़ा, बात खत्म हो गई, ये हमने पहले भी पढ़ा है। अब इसके बाद आता है वाइड स्प्लिटिंग। वाइड स्प्लिटिंग में क्या हो रहा है, एक्सपिरेशन के टाइम पे भी स्प्लिटिंग है और इंस्पिरेशन के टाइम पे और ज्यादा स्प्लिटिंग है। ठीक है, तो वाइड स्प्लिटिंग होगी कैसे, कि पहले जो है, पहले अगर A2 यहाँ था एक्सपिरेशन के टाइम पे, A2 और P2 ऐसे थे, फिर जो है वो कैसे हो गए आपके A2 और P2 ऐसे हो गए। ठीक है, पहले भी स्प्लिट थे, बाद में भी स्प्लिट थे। अब इनके रीजंस जो है वो देख लेते हैं हम, रीजंस जो है वो क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहले वाइड स्प्लिटिंग, A2 एंड P2 जो है उनका डिफरेंस जो है वो बढ़ जाएगा। या तो अर्ली A2 हो रहा है या लेट P2 हो रहा है, तो हम दोनों के रीजन देख लेंगे कि अर्ली A2 कब होएगा और लेट P2 कब होएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखो, पैथोलॉजिकल डीले, मतलब डीले हो रहा है P2 का, P2 का डीले हो रहा है। ठीक है, P2 जो होता है मतलब पल्मनरी वेल्व्स जो होते हैं, पल्मनरी वेल्व्स जो होते हैं वो जो है कहाँ होते हैं, राइट वेंट्रिकल में होते हैं, राइट वेंट्रिकल के पास होते हैं। तो ये क्यों डीले हो रहे हैं, सबसे पहले इसके होते हैं तीन रीजन। ठीक है, सबसे पहले होता है राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक।
राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक का मतलब जो है उससे क्या होगा कि जैसे अगर ये पूरा हार्ट मान लिया, एस ए नोड, ए बी नोड, राइट ब्रांच लेफ्ट ब्रांच, इसमें ब्लॉकेज हो गई, तो जो है ये क्या हो जाएगा आपका राइट बंडल ब्लॉक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राइट बंडल ब्लॉक। तो इसका जो है इसका जो कॉन्ट्रैक्शन होगा वो क्या होगा? लेट, जिसकी वजह से जो है P2 क्या हो जाएगी? डिले हो जाएगी। ठीक। राइट वेंट्रिकल डिसफंक्शन। राइट वेंट्रिकल डिसफंक्शन जो होता है उसमें क्या हो रहा है आपका? जो राइट वेंट्रिकल है उसका फंक्शन जो है वो खराब हो चुके हैं। ठीक है, फंक्शन खराब हो चुके हैं, तो फिर जो है डिसफंक्शन कर रहा है, तो फिर जो है उसमें क्या होगा? इसके फंक्शन ये ढंग से नहीं कर रहा है, इसका मतलब जो इसका मायोकार्डियम है इसका कॉन्ट्रैक्शन जो है वो ढंग से नहीं हो रहा, मायोकार्डियम में कोई दिक्कत आ गई, तो इस वजह से जो है वो आपका राइट पार्ट जो है वो ढंग से फंक्शन नहीं कर रहा। तीसरा रीजन जो होता है वो क्या होता है? पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस। हमने स्टेनोसिस जो है वो पढ़े थे, तो स्टेनोसिस जो होती है उसमें क्या होता है आपका? स्टेनोसिस जो होता है उसमें क्या होता है आपका कि जो वेल्व जो होते हैं, एक तो नॉर्मल स्टेनोसिस होता है जिसमें जिसमें जो है वेल्व क्लोज होते हैं लेकिन लेट होते हैं। दूसरा जो होता है वो कैल्सिफाइड होता है जिसमें वेल्व क्लोज ही नहीं होते। तो पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस होगा तो फिर वेल्व क्लोज लेट होंगे, लेट क्लोज होंगे तो फिर जो है क्या होगा आपका? जो P2 होगा वो जो है कैसा हो जाएगा? लेट हो जाएगा। तो ये तीन रीजन हो गए। एक क्या हो गया आपका? राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, राइट वेंट्रिकुलर डिसफंक्शन एंड पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस। ठीक है, इसके बाद देखो वाइड करनी है तो फिर वाइड में या तो हम अर्ली A2 कर लें, या अर्ली A2 कर लें, या फिर हम लेट P2 कर लें। तो हमने लेट P2 के रीजन तो पढ़ लिए। P2 जो है वो राइट वेंट्रिकल से रिलेटेड रीजन है, इसके लेफ्ट वेंट्रिकल से होंगे। अब देखो, तो इसमें सबसे पहला रीजन जो होता है वो क्या होता है? लेफ्ट वेंट्रिकल में हमें पता है ब्लड जो है एक तो उसका अमाउंट भी ज़्यादा होता है और कंसंट्रेशन भी ज़्यादा होगा, मतलब वो कंसंट्रेशन ज़्यादा नहीं, मतलब कि राइट वेंट्रिकल में जो है वो फोर्स ज़्यादा होती है, मसल ज़्यादा होती है ना। तो अर्ली A2 पैथोलॉजी जो है उसमें सबसे पहले होता है आपका मिट्रल वेव रिगजिटेशन। ठीक है, मिट्रल वेव रिगजिटेशन का मतलब जो होता है वो क्या होता है कि जो मिट्रल वेल्व है ना वो ढंग से काम नहीं कर रहा, इस वजह से जैसे ही वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हुआ मिट्रल वेल्व खुल गया और ब्लड जो है वापस एट्रियम में चला गया। ठीक है, इसके वजह से क्या होगा? ब्लड जो है इधर पे नहीं जा पाएगा, इधर पे कम जाएगा, किधर? सेमिल्यूनर वेल्व की तरफ जो है A2 की तरफ, मतलब एओर्टिक वेल्व्स की तरफ जो है वो कम जाएगा, एओर्टिक वेल्व्स की तरफ कम जाएगा। इसको डायग्राम पे समझता हूँ। मान लिया अगर ये एओर्टा है, ये वेंट्रिकल है। ठीक है, अब हुआ क्या? ये वेल्व जो है वो ढंग से क्लोज नहीं हुआ, मिट्रल वेल्व रिगजिटेशन। तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ठीक है, वेंट्रिकल का जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ब्लड को जाना था इधर, ब्लड को जाना था इधर, लेकिन वो इधर पे भी गया, तो इधर पे भी गया, तो इधर ब्लड कम, अगर मान लो टोटल इस साइड ब्लड जाना था 100, ठीक है, लेकिन गया कितना? 75। 25 किधर चला गया? इस साइड 25 गया। क्यों? मिट्रल वेल्व रिगजिटेशन की वजह से। तो जब ये वापस आएगा इसको क्लोज करने के लिए, तो वो क्लोज जो है वो कम ब्लड की वजह से जल्दी हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? अर्ली A2 सुनाई आ जाएगा, हमें अर्ली A2 सुनाई आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद दूसरा डिफेक्ट जो होता है वो क्या होता है आपका? वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट का मतलब जो होता है वो कि दो वेंट्रिकल के बीच में जो है ना ये छेद बन गया, तो ये इनका जो है ब्लड इधर जा रहा है आपस में, लेफ्ट वेंट्रिकल का राइट में जा रहा है, लेफ्ट का राइट में जा रहा है, तो इस वजह से फिर वापस इसमें ब्लड कम हो गया, ब्लड कम हो गया, तो फिर जो है वो फिर जल्दी बंद हो जाएगा। फिर तीसरा होता है वुल्फ पार्किंसंस वाइट सिंड्रोम। वुल्फ पार्किन वो भी टाइप ए वाला। टाइप ए में जो है वो क्या होता है? एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल जो है इनके बीच में कनेक्शन बन जाता है, हमने पढ़ा था ये पहले भी। इसकी वजह से ये क्या होंगे? जल्दी कॉन्ट्रैक्ट होंगे, जल्दी कॉन्ट्रैक्ट होंगे, तो फिर एज कंपेयर टू दिस, एज कंपेयर टू लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड एज कंपेयर टू, ये उल्टा बता दिया मैंने, डायग्राम उल्टा बता दिया। क्या? कि जो राइट विल्फ पार्किंसंस वाइट सिंड्रोम जो टाइप ए है उसमें क्या होगा? जो ये होता क्या है? इसमें एबनॉर्मल कनेक्शन होता है एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में। टाइप ए में जो होता है वो क्या होता है? लेफ्ट साइड
में और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में abnormal कनेक्शन होता है। तो उसकी वजह से होगा क्या कि लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो जल्दी कॉन्ट्रैक्ट करेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो जल्दी कॉन्ट्रैक्ट करेगा एज कम्पेयर टू राइट। तो फिर वो साउंड ए जो होगी, ए2 जो होगी वो जल्दी प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया? अभी हमने एक तो नॉर्मल स्प्लिटिंग पढ़ ली, फिर उसके बाद वाइड स्प्लिटिंग पढ़ ली। ठीक है, वाइड स्प्लिटिंग में या तो ए2 जल्दी होगा या फिर जो है पी2 लेट होगा। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ते हैं फिक्स्ड। फिक्स्ड में क्या होता है, पहले भी जितनी स्प्लिटिंग थी बाद में भी उतनी ही स्प्लिटिंग है। ठीक है, अगर हम ए2 और पी2 के बारे में बात करें, अगर हम बताएं, नॉर्मल में क्या आती है, लब डब, लब डब्लब, लब डब्लब, मतलब और ज्यादा बढ़ जाएगी, और ज्यादा, मतलब ट्राई करा मैंने कि ऐसे साउंड हो जाए, लेकिन और ज्यादा स्प्लिटिंग हो जाएगी। अब फिक्स्ड के बारे में अगर हम बात करते हैं, फिक्स्ड, तो इसमें सबसे पहले इसका एक रीजन होता है सेक्टरल डिफेक्ट। अब फिक्स्ड के ना दो रीजन होते हैं। सबसे पहले एक तो इंक्रीज्ड वीनस रिटर्न, दूसरा होता है आपका शंटेड ब्लड। शंटेड ब्लड का मतलब जो होता है वो क्या होता है, एट्रिया, दोनों एट्रिया के बीच में जो है वो क्या हो गया, कनेक्शन आ गया। ठीक है, एट्रिया के बीच में अगर कनेक्शन आ गया तो उससे क्या होगा, शंट बन जाएगा, तो ब्लड इधर से इधर भी जाएगा। तो अब देखो, जब एक्सपिरेशन होता है तो एक्सपिरेशन के टाइम पे, इंस्पिरेशन के टाइम पे क्या होता है, जो वीनस ब्लड होता है वो बढ़ जाता है, हमने पढ़ा था, जिसकी वजह से स्प्लिटिंग हो जाती है। लेकिन इंस्पिरेशन के टाइम पे जो शंटिंग होती है ना, ये कम हो जाती है। ठीक है, फिर से देखो, दो रीजन होते हैं फिक्स्ड फिक्स्ड स्प्लिटिंग के। दो रीजन होते हैं, एक होता है वेनस सप्लाई, वो इंक्रीज हो जाए, और दूसरी होती है शंट, जो शंटिंग है ब्लड की वो इंक्रीज हो जाए। ठीक है, अब शंटिंग इंक्रीज हो गई, इसका मतलब जो है, जो शंटिंग का मतलब देख लो पहले तो, ये था। अब जो ब्लड है वो जो है इधर से इधर आ रहा है, ये क्या हो गया, शंटिंग हो गई। और जो वेनस सप्लाई इंक्रीज होगी तो मतलब जो वेन्स है उनसे जो ब्लड वापस आ रहा है, वो जो है वेनस रिटर्न जो है वो अच्छा आ रहा है, वापस आ रहा है। ठीक है, अब दो चीजें होती हैं, इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। तो एक्सपिरेशन जो होता है उसमें क्या होता है, शंटिंग जो है वो इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, एक्सपिरेशन में क्या हो रहा है, शंटिंग इंक्रीज हो जाती है। और ये जो होती है, क्या बोलते हैं, वेनस रिटर्न जो है वो कम रहता है, लेकिन इंस्पिरेशन में क्या होता है, शंटिंग कम रहती है, वीनस रिटर्न ज्यादा रहता है। तो इस वजह से ये दोनों पहले भी ऐसे ही थे, बाद में भी ऐसी स्प्लिटिंग होती है। वेनस रिटर्न इंक्रीजेस ड्यूरिंग इंस्पिरेशन एंड शंटिंग इंक्रीजेस ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। ठीक है, अच्छा, फिक्स्ड में ये हो गया। लास्ट जो हमारा आता है वो कौन सा आता है आपका, पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग का मतलब क्या होता है कि मान लो, ये पहले, ये तो S1 था। अब यहाँ जो होता है नॉर्मली क्या होता है, ये A2 था और ये P2 होना था। लेकिन जो A2 होता है ना, वो इतना एक्सेसिवली डिले हो जाता है, वो यहाँ चला जाता है P2 के भी बाद। ठीक है, वो इतना डिले हो जाता है कि वो यहाँ चला जाता है P2 के बाद। ठीक है, ये कब हो रहा है, ये हो रहा है एक्सपिरेशन के टाइम पे। इंस्पिरेशन के टाइम पे जो होता है वो क्या होता है कि ये P2 जो है ना वो और क्लोज आ जाता है, A2 जो है वो और क्लोज हो जाता है P2 के। तो कैसे हो जाता है, एक मिनट, पहले ये ऐसा था, ये यहाँ चला गया, फिर फिर क्या होता है, ये A2 जो है और क्लोज आ जाता है P2 के। तो मान लो ये S1 है, ये तो पहले वाला P2 है, इसको छोड़ दो, P2 है। अब जो A2 होगा वो अभी भी पीछे ही है, लेकिन वो और क्लोज आ जाता है, जिसके वजह से एक ही साउंड सुनाई आती है एक्सपिरेशन के टाइम पे। नॉर्मल स्प्लिटिंग में क्या हो रहा था कि, नॉर्मल स्प्लिटिंग में जो है वो क्या हो रहा था आपका कि एक्सपिरेशन के टाइम पे जो है एक साउंड सुनाई आ रही थी और इंस्पिरेशन के टाइम पे स्प्लिटिंग हो रही थी। लेकिन पैराडॉक्सिकल या फिर
इसको हम रिवर्स स्प्लिटिंग भी कह देते हैं। रिवर्स जो होती है उसमें क्या होता है आपका कि एक्सपिरेशन के टाइम पे जो है वो क्या हो रहा है, एक साथ आ रहे हैं। एक्सपिरेशन के टाइम पे जो है वो क्या हो रहा है आपका, स्प्लिटिंग हो रही है, और इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है वो एक साथ एक ही साउंड सुनाई आ रही है। अब देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रीजंस देख लेते हैं अब इसके क्या क्या हो सकते हैं। देखो, यूजुअली P2 जो है वो अपनी पोजीशन पे ही रहती है, और A2 जो है वो एक्सेसिवली डिलेड होती है। A to P2 सीक्वेंस जो है वो रिवर्स हो गई। अब इसका सबसे पहला एग्जांपल A to P2, मतलब A2 जो है वो बहुत ज्यादा डीले हो गई। A2 अगर डीले हो गई, इसका मतलब जो है वो क्या हो रहा है, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो है वो क्या हो रहा है, डीले हो रहा है। तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा डीले जो है वो कब होगा आपका, सबसे पहला रीजन जो है उसका क्या होता है आपका, कि वेल्व स्टीनोसिस होगा। वेल्व जो है वो खुल ही नहीं रहे, या तो कैल्सिफाइड हो गया या फिर नॉर्मल वाला हो गया स्टीनोसिस। वेल्व खुल रहे हैं तो खुल रहे हैं तो लेट बंद हो रहे हैं, ठीक है, या खुली बंद ही नहीं हो रहे, ठीक है। दूसरी चीज होती है हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। इसमें क्या होता है, जो ये वेंट्रिकल है ना, इसमें एक अजीब सा ही मास और मसल जो है वो जमा हो जाती है, जिसके वजह से ये कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर पाता। इसके अलावा और लेट कॉन्ट्रैक्शन जो है वो कब होगा आपका, जब लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लेफ्ट बंडल, जो बंडल ऑफ फेस है उनका लेफ्ट बंडल जो है वो, एवी नोड, एसए नोड, ये लेफ्ट बंडल जो होगी ना वो ब्लॉक हो गई। लेफ्ट बंडल ब्लॉक होगी तो फिर कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा लेफ्ट वेंट्रिकल का, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंटेंसिटी के बारे में। तो S2 की इंटेंसिटी देखते हैं। तो सबसे पहले P2 जो होता है, A2 P2 है, तो A2 के बारे में बात करते हैं। सॉफ्ट A2 जो होगा, एओर्टिक वेल्व जो है वो सॉफ्ट, जो वो कब होंगे आपके, जब स्टिनोसिस होगा तो सॉफ्ट हो जाएंगे, वो भी कैल्सिफाइड वाला। लाउड कब होगा, जब सिस्टमिक हाइपरटेंशन होगी। सिस्टमिक हाइपरटेंशन होगी तो फिर लाउड होगा। ऐसे ही पल्मनरी हाइपरटेंशन जब होगी तो फिर जो है वो क्या होगा आपका, P2 लाउड होगा। और P2 सॉफ्ट कब होगा, जब पल्मनरी स्टिनोसिस हो जाएगी। स्टिनोसिस और पल्मनरी हाइपरटेंशन जो है वो दो रीजन हो गए। ये था सेकेंड हार्ट साउंड।